हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड न्यू वीडियो एंड आई होप आप सब बढ़िया होंगे और बढ़िया ही होने चाहिए। सो गाइस, आज का सीन ये है कि मैं जा रहा हूँ आज होंडा एजेंसी कांगड़ा। तो निशांत भाई की स्कूटी का कुछ काम है, इंजन में काम होना है शायद। इंजन ना साउंड करता है इनकी, मतलब इंजन ना कुछ गंदी सी आवाज़ निकालता है टिक टिक की। मतलब जैसे मेरी है ना, मेरी तो नॉर्मल है ना, पर भाई कुछ ज़्यादा ही है। मैं एजेंसी जाके आपको साउंड सुनाऊँगा कि स्कूटी कितनी आवाज़ करती है स्कूटी, ठीक है। और भाई मैं ना मतलब 11 बजे खड़ा हूँ और बंदा भाई चला है 12 बजे, ठीक है। मेरे को बोलता निकल आया घर से, और मैं भी क्लास से फ्री होकर निकल आया था। और भाई बोलते कि मैं आ रहा हूँ और भाई बंदा भाई 11 बजे से आ रहा हूँ करता करता 12 बजे पहुँचा इधर, ठीक है। तो कोई नहीं। सो गाइस, अगर वीडियो पे पहली बार आए तो जाके चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को देखना पूरी एंड तक। सो अब चलते हैं। एजेंसी में भाई बात कर रहे थे कल, तो उन्होंने मतलब अब पता नहीं भाई ने फ़ोन किया था कि मिलने गए थे भाई एजेंसी में बंदों से। तो उन्होंने ये बोला है कि आप आ जाना 9-10 बजे, और बंदा चला भाई 12 बजे। तो मैं तो भाई को ही बोल रहा हूँ कि स्कूटी छोड़ आएंगे भाई हम, अगर ज़्यादा काम होगा तो। ऐसे कि बैठे रहना, स्कूटी दे देंगे, फिर कल स्कूटी लेने आएंगे वापस। भाई आवाज़ आपको आ रही होनी शायद। बाकी मैं एजेंसी में जाके आपको साउंड सुनाता हूँ स्कूटी की कि कैसी गंदी आवाज़ कर रही है। काफ़ी इरिटेट सी साउंड करती है, बंदे को इरिटेट कर देती है भाई साउंड पूरी। तो भाई आगे हैं, तो गाइस आपको मैं साउंड सुनाता हूँ स्कूटी की। स्टार्ट करो, इसको आवाज़ सुनानी है। करो बोला, ये देखो भाई टिक टिक की आवाज़ कर रही है। डबल स्टैंड पे लगाओ बोला। नहीं मेरे को बता, बड़ी जल्दी नहीं आ गई कुछ? 11 बजे फ़ोन किया, बोले लगाओ निकलने है बोला। और नानी आ गई थी ना, हाँ उसके बाद उनको छोड़ने गया दीदी के घर। फिर उन्होंने दीदी के घर थोड़ी देर बैठे, फिर बोलते मेरे को साथ ही ले चल बोल दिया। अच्छा उनको लेकर आया साथ में। अच्छा। तो भाई स्कूटियाँ खड़ी कर दी है और हाफ़ टाइम हो गया, तो अभी हम कुछ खा जाते हैं। मतलब अंदर भी आया कैंटीन है अंदर ना, कैंटीन टाइप बोलते हैं इसको, मतलब वेटिंग सेंटर है। तो अभी बोले कि 3 बजे तक काम करेंगे स्टार्ट आपकी स्कूटी का, तो तब तक कांगड़ा जाते हैं हम। 2000 years later. तो वही कांगड़ा जाए आए हैं। हाफ टाइम ख़त्म हो गया होगा। हाँ हो गया होगा शायद। हेलमेट लूज़ हो गया यार, लेना पड़ना हेलमेट भी अब। मेरे वाले का 70 करके। या तो ये खुल आता है मेरे को। तेरे कितने ग्राम का? 1300। मेरा 1300 ही है। सीन पता क्या है, ये एक्सेल है ना, ये एल है साइज, नहीं ये एल है और ये एम है। तो भाई चलते हैं अभी। स्कूटी का काम तो लेट ही लगना, 3 बजे शुरू करना काम इन्होंने। तो देखो भाई टाइम देखो क्या हुआ अभी तक। टाइम भाई 2:30 बजे अभी तक, आधा घंटा वेट करना पड़ेगा हमको फिर से। तो भाई स्कूटी ले गया अंदर को अब, वो चलिए देखो स्कूटी कहाँ गया भाई। अब स्कूटी का काम होना है, आज खड़ी करनी है यहाँ पे। तो भाई स्कूटी लगा दी है, इसको खोल रहे हैं। तो बाकी बताएंगे कि आज ही ठीक होगी या कल परसों आना पड़ेगा वापस हमको यहाँ पे, मतलब लेने के लिए आना पड़ेगा इसको। भाई पहले बोल रहे थे कि यहाँ पे वीडियो बनाना अलाउड नहीं है, बट मैं बना रहा हूँ। बाकी बंदे भी बनाते हैं यार, हमको नहीं आए हुए इधर, हमको बोल रहे हैं कि नहीं बनानी है वीडियो यहाँ पे। तो वही स्कूटी देख सकते हो अभी, ये स्कूटी रखी हुई है ना, स्कूटी का इंजन कहाँ पे है? ये देखो ये स्कूटी पूरे अंजर पंजर खोल दिए सारे, देख सकते हो आप। भाई दिल में कैसा वो हो रहा है फील? मोटा खर्चा आने वाला है। कितना बताया, कितना बताया है? कितना बताया एस्टिमेट? 20,000 बताया ना? 12-15 बताया है ना, 12 से। मतलब 12 भाई बोल रहे थे कि 18 से 15 तक लेके चलो, तो 20,000 लेके रखो आप। कब बोला? सुबह बोल रहे थे, है ना। तो भाई अभी जान लगेंगे घर को हम, तो घर को निकलते हैं वो। डिक्की में डाल दो।
सो भाई फ्री हो गए यहाँ से, अब लगे निकलना घर के लिए। कल लेनी है स्कूटी। अभी तो काम बाकी है, कल होगा बाकी। नहीं मतलब कल होगा काम बाकी, अभी तो मतलब बंद होने वाली है एजेंसी। इस 6 बजे एजेंसी बंद हो जाती है ना, इसलिए तो भाई निकल रहे हैं हम यहाँ से। The next day. तो फाइनली गाइस बाइक स्कूटी ठीक हो गई है। तो मैं गग्गल में वेट कर रहा था बाइक का, और मैं क्लास लगाने गया हुआ था, तो स्कूटी ठीक कर दी है बिल्कुल। और बिल दिखाता हूँ मैं आपको इसका। अब कितना बिल आया इसका? 12,500 की 11,000? 12,000। बिल कहाँ पे है? दिखाओ बोला, दिखाओ। तो भाई आपको बिल दिखाते हैं। अब सामान दिखाना क्या डाला हुआ है, और सामान निकालो आप, सामान निकालो वो वाला। ये लग गया ना, ये चीज़ लग गया ना, दो चीज़ें है ना। तो भाई ये देखो, ये वारंटी है, ये बिल है देखो, ये बिल है देखो। तो भाई बिल बना है 11,919 रुपये। तो देखो पहले मतलब पहले बना था 12,000 कुछ बना था, इसमें डिस्काउंट मिला है ना। तो टोटल भाई 11,919 रुपये बने हैं। अच्छा अच्छा, अब बाकी सामान दिखाओ क्या क्या डाला है उसमें। अब ये देखो डालो। तो भाई ये देखो सामान आपको दिख ही रहा हो ना, ये एक चीज़ डली है ये वाली, ठीक है, दिख रही होनी आपको। एक चीज़ डली है ये, पकड़ो। और एक चीज़ डली है ये, इसको बोलते हैं क्रैंक, भारी पड़ा हुई। एक चीज़ डली इसकी ये, ठीक है, जो कि पूरा मतलब इंजन में काम पूरा इसका ही होता है ना। मेन चीज़ें होती है इंजन में, और बाकी तो छोटी मोटी चीज़ें हैं। वो चेन कहाँ पे है? वो चेन भी है कुछ इंजन की। सो गाइस यही था इस वीडियो में। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, और चैनल को सब्सक्राइब। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय बाय बाय। और जो नए वो सब्सक्राइब कर दो। अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।